हेलो फ्रेंड्स, एनडीसी न्यूज देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ अर्चना कौशल। एनडीसी न्यूज हर बार आपके लिए लेकर आता है कुछ खास और स्पेशल स्टोरीज। तो दोस्तों, देखना ये रहेगा कि आज एनडीसी न्यूज में आपके लिए क्या है खास। नेहा कक्कड़ न सिर्फ सिंगिंग की दुनिया की क्वीन है, बल्कि सोशल मीडिया पर भी उनका जमकर सिक्का चलता है। नेहा कक्कड़ के वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर गर्दा उड़ाते हैं। नेहा कक्कड़ ने दोस्तों के साथ मस्ती का एक वीडियो अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया है, जिसमें वो दोस्तों के साथ डांस कर रही हैं। गाने के बीच अचानक ही आवाज आती है कि मोटे कितने हो गए। नेहा कक्कड़ और उनके दोस्तों का डांस और दोनों ही बहुत फनी है। नेहा कक्कड़ इस वीडियो को खूब शेयर कर रही हैं और इसे खूब देखा भी जा रहा है। उनका अंदाज बहुत ही क्यूट है। नेहा कक्कड़ बॉलीवुड की शानदार आवाजों में गिनी जाती हैं और अक्सर उनके सॉन्ग टॉप चार्ट में रहते हैं। नेहा कक्कड़ का आंख मारे सॉन्ग खूब पॉपुलर हुआ था और इस सॉन्ग में रणवीर सिंह और सारा अली खान ने जमकर डांस किया था। लेकिन मोटे कितने हो गए हो में भी नेहा कक्कड़ क्लासिक अंदाज में दिख रही है। नेहा कक्कड़ दिल्ली की रहने वाली है और बचपन से सिंगिंग कर रही हैं। 30 वर्षीय नेहा कक्कड़ ने सिंगिंग रियलिटी शो इंडियन आइडल में 2006 में हिस्सा लिया था और वे इस शो की जज भी रह चुकी हैं। कुछ दिन पहले ही नेहा कक्कड़ ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर बॉयफ्रेंड हिमांशु कोहली से ब्रेकअप की खबर दी थी और वे कई मौकों पर काफी इमोशनल भी होती नजर आई थी। लेकिन अब वे अपने करियर पर फिर से तेज रफ्तार से दौड़ रही हैं।